फ्रेंड्स, टुडे हम चाहते हैं दूसरा कुछ करके दिखाएंगे। ये जो HP लैपटॉप है, HP 15 लैपटॉप है, इसका जो पुराना वाला हार्ड डिस्क इसको अपग्रेड करके नया SSD हार्ड डिस्क में अपग्रेड करना चाहता हूँ। इसका परफॉर्मेंस अगर बेहतर हो जाए, क्योंकि इसका रैम काफ़ी कम है, 2 GB रैम है, इसलिए मैं सोचता हूँ इसको अपग्रेड करके इस हार्ड डिस्क अपग्रेड करना चाहता हूँ। तो हम इसी वीडियो में दिखाएंगे कैसे इसको हार्ड डिस्क अपग्रेड करने के लिए क्या करना पड़ता है। कुछ नहीं, सिंपल एक यूनिवर्सल टूल्स होता है खोलने के लिए, स्क्रू ड्राइवर। उसके बाद पीछे वाला जो कवर है, सब पीछे जो स्क्रू है कवर के पीछे, वो एक एक करके खोलना पड़ता है। एक एक करके जितना सब स्क्रू है खोल देंगे। ये हो जाने के बाद इसको जो CD रोम ड्राइव है ऐसे बाहर खींचना होगा, खींचने से आ जाएगा बाहर। उसके बाद यहाँ पे 3 ठो स्क्रू है, ये खोलना होगा। उसके बाद कीबोर्ड खोलना होगा। कीबोर्ड खोलने के लिए और एक तो की वैसे एक तो मिल जाएगा, मान लो ऐसे ही एक तो चाहिए। इसको वैसे खोलना होगा, और वैसे जो स्क्रू है इसको ऐसे पुश करने से और आपके पास पुराना या ATM कार्ड होगा, तो कोई भी कार्ड होने से, ऐसे कार्ड होने से अच्छा होगा खोलने में। वैसे पुश करना पड़ता है। ऐसे ही करना पड़ता है। उसके बाद फ्लैट एक तो चाहिए, ऐसे फ्लैट होने से हो जाएगा इसका खोलना। ऐसा खोलना पड़ता है कीबोर्ड को। उसके बाद इसके अंदर जो कीबोर्ड के पीछे जो स्क्रू हैं सब खोलना पड़ता है एक एक करके। यहाँ पे 2 ठो 3 ठो की स्क्रू हैं। उसके बाद ऐसे फ्लैट फिर से एक तो स्क्रू लेना पड़ता है, लेके इसको सिंपल कुछ नहीं उससे पहले इसको जो टच पैड का जो केबल है उसको डिस्कनेक्ट करना होगा। टच पैड पावर, ये जो पावर का है, हाँ, इसको भी डिस्कनेक्ट करना होगा। इसको भी करना होगा। उसके बाद जैसे खोलना पड़ता है, सिंपल खोल दीजिए।
उसके बाद इसका पीछे वाला जो बैटरी है इसको खोल दीजिए। इसका पूरा ही खुल गया। दूसरा एक तो यहाँ पे स्क्रू है, उसका भी खोलना होगा। ये दोनों स्क्रू खोलना ही होगा। उसके बाद धीरे वैसे ही ये अपना आप जब खुल जाएगा, अपना आप ऐसा आ जाएगा आसानी से। उसके बाद इसका जो हार्ड डिस्क है यही है, यहाँ पे इसका हार्ड डिस्क खोलने से पहले इसको खोलना पड़ता है। सिंपल। उसके बाद इसको फ्लैट ऐसे ही एक तो इसको लेना होगा लेकर वैसे ही खोलना पड़ता है। ये ऐसे ही खोल के आ जाएगा। उसके बाद ये वाला जो स्क्रू है, चारों स्क्रू खोलना पड़ेगा हार्ड डिस्क से। ऐसे खुल जाएगा। खोलने के बाद हम मार्केट से वैसे ही एक तो सीगेट बाराकूडा का 240 GB का एक SSD हार्ड डिस्क खरीदा, जिसका प्राइस कीमत 2,500 से 3,000 के आसपास हो जाएगा। आप कोई भी कंप्यूटर शॉप में ये मिल जाएगा, IT कंप्यूटर शॉप में। तो पहले से ही हम खोल के रखा। इसको हम सेट करेंगे। सिंपल, कुछ नहीं, ऐसे ही सेट करना पड़ता है। उसके बाद ये जो स्क्रू हैं सब स्क्रू हम कनेक्ट कर देंगे। ये हो जाने के बाद ये सेम जैसे इसको कनेक्ट करना पड़ता है उसको कनेक्ट कर देंगे। SATA केबल हो जाने के बाद सिंपल तरीक़े से इसको खोलेंगे एक बार। खोलने के बाद फिर से इसको कनेक्ट करेंगे।
इसको कनेक्ट करेंगे और इसको इसके साथ जोड़ देंगे। दैट्स ऑल, हो गया। इसको हम फिर से इंस्टॉल करेंगे। इसको पावर कनेक्ट करेंगे। इसको भी कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद ये जो स्क्रू है, स्क्रू कनेक्ट कर देंगे। हो जाने के बाद इसको कीबोर्ड हम कनेक्ट करेंगे। इसके बाद इसको कनेक्ट करना पड़ता है। बस हो गया। इसका जितना स्क्रू है इसको कनेक्ट करेंगे। ये हो जाने के बाद इसको क्लोज करना होगा। जो CD रोम ड्राइव है इसका जो केबल है CD रोम ड्राइव का उसको कर देंगे।
उसके बाद CD रोम ड्राइव कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद इसका जो जितना स्क्रू है सब एक एक करके कनेक्ट करेंगे। जितना स्क्रू है सब लगा देंगे। जितना स्क्रू था सब हम कनेक्ट कर दिया, लगा दिया। यहाँ पे और कोई बचा हुआ नहीं है। हो गया काम। उसके बाद हम इसको बैटरी कनेक्ट करेंगे। बस इसका पीछे वाला कवर हम कनेक्ट कर देंगे। हो गया। इसके बाद हम इसको फॉर्मेट करेंगे। मेरे पास एक पेन ड्राइव है, विंडोज़ 10 का लेटेस्ट वर्जन पेन ड्राइव है, उसको हम कनेक्ट करेंगे। कनेक्ट करने के बाद इसका एडाप्टर है, एडाप्टर के साथ हम कनेक्ट करेंगे। उसके बाद हम पावर देंगे, पावर जोड़ेंगे। उसके बाद ऑन करेंगे। ये अपना आप बूट हो जाएगा, क्योंकि हार्ड डिस्क में कोई ओएस नहीं है, इसीलिए वो अपना आप बूट ले लेगा। ये बूट हो रहा है। यहाँ पे पेन ड्राइव का लाइट ब्लिंक कर रहा है। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं शायद, देखिए। यहाँ पे आ गया HP का लोगो आ गया। विंडोज़ 10 जो सेटअप होता है, पहले आपको लैंग्वेज यहाँ पे टाइम एंड करेंसी सेट करने के लिए इंग्लिश इंडिया करना होगा। ये पहले कर देना अच्छा है, बाद में दिक्कत होता है। उसके बाद कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड भी इंडिया होना चाहिए, होने से क्या होगा, बाद में दिक्कत नहीं होगा। इंस्टॉल नाउ करने के बाद देखते हैं इसका परफॉर्मेंस कैसा होता है। परफॉर्मेंस
इंक्रीज़ होता है कि नहीं। इसका रैम काफ़ी कम है, 2 GB है, लेकिन SSD करने से रैम अपग्रेड करने की ज़रूरत नहीं होता है, वो उसका परफॉर्मेंस और भी बेहतर हो जाता है। उसके बाद कुछ नहीं करना होगा, आई डोंट हैव ए प्रोडक्ट ही करना होगा, क्योंकि हम ये मेरा जो OS है, हम यहाँ अभी प्रोडक्ट की नहीं डालेंगे, इंस्टॉल होने के बाद प्रोडक्ट की डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे प्रो जो वर्सन है, विंडोज़ 10 प्रो जो वर्सन है उसको हम सिलेक्ट करेंगे, करके उसके बाद नेक्स्ट कर देंगे।